नमस्कार दोस्तों, आप सबका हमारे चैनल विशाल टेकअवे में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों कि आप लोग के अगर मोबाइल फोन में अगर आपका स्पीकर सही से काम नहीं कर रहा है या फिर आपके आपके स्पीकर से अगर आवाज फट करके आ रही है तो आप लोग अपने स्पीकर को कैसे ठीक कर सकते हो। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो इसी टॉपिक पर होने वाली है। तो दोस्तों, आपको सबसे पहले यहाँ पर क्या करना है, अगर आपका स्पीकर अगर सही से नहीं काम कर रहा है या फिर आपके स्पीकर से अगर आवाज सही से नहीं आता है तो आप लोग अपने स्पीकर की आवाज को कैसे बूस्ट कर सकते हो, अपने स्पीकर के वॉल्यूम को कैसे बूस्ट करा सकते हो। तो दोस्तों, उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए आपको कुछ सेटिंग्स है आपके मोबाइल फोन में, वो आपको आसानी से मिल जाती हैं। तो आप अपने मोबाइल फोन के सेटिंग से आप उसको कर सकते हो। तो दोस्तों, उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको जैसे जैसे मैं आपको बताऊंगा वैसे आपको सिंपल सा फॉलो करना है और आपका ये स्पीकर वाला आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही ज्यादा नॉलेजेबल होने वाला है। तो ये दोस्तों, इस वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों, चलिए हम लोग अपने टॉपिक पर चलते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने सेटिंग में जाकर के अपने स्पीकर को वहां से सही नहीं करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको किसी भी ब्राउजर को यहाँ पर ओपन कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर क्रोम ब्राउजर को यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। तो जैसे मैं क्रोम ब्राउजर को यहाँ पर ओपन करता हूँ तो उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है। यहाँ पर क्या सर्च करना है दोस्तों, आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है दोस्तों, फिक्स माई स्पीकर। तो यहाँ पर आपको फिक्स माई स्पीकर पर जैसे ही आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपका कुछ इस प्रकार से आ जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर जो ये पहली वाली जो वेबसाइट है इसको सिंपल से आपको यहाँ पर ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर इसको ओपन करने के बाद यहाँ पर आपका दोस्तों कुछ इस प्रकार से यहाँ पर इंटरफेस आ जाता है। तो इंटरफेस कुछ इस प्रकार से आता है दोस्तों। तो यहाँ से आपको क्या करना है, आपको मैं यहाँ पर बताता हूँ। यहाँ पर जो ये वाला जो आपको नहीं दिख रहा है, यहाँ पर ये वाला, ये समझ लिए दोस्तों कि आपका एक बटन है। यहाँ पर आपको इस वेबसाइट को ओपन करने के बाद दोस्तों तुरंत ही इसको यहाँ पर ओपन नहीं करना है, यहाँ पर तुरंत इस पर क्लिक नहीं करना है। उस सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फोन के जो आपका वॉल्यूम है उसको सबसे पहले पूरा फुल स्पीड कर देना है, उसको मतलब पूरा फुल कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर कर देता हूँ, यहाँ पर आवाज को पूरा फुल कर देना है। तो उसको फुल करने के बाद दोस्तों, अब दोस्तों आपको यहाँ पर एक बार सिंपल सा टैप कर देना है। जो यहाँ पर आपको दिख रहा है ये आपका एक है, समझ लीजिए बटन की तरह कार्य करेगा। तो यहाँ पर आपको एक बार क्लिक करना है और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल फोन में एक ऑडियो जनरेट होगा, जिससे आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में अगर थोड़ा बहुत पानी वानी होगा, पानी गया होगा तो वो आपका इस ऑडियो से ये बाहर आ जाता है। और अगर आपके स्पीकर में थोड़ा बहुत कचरा भी है तो वो भी बाहर आ जाता है, तो वहां से थोड़ा बहुत साफ हो जाता है। तो आपका स्पीकर थोड़ा सा यहाँ पर क्लियर हो जाता है। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको टैप करके इसको कर लेना है। तो जैसे कि यहाँ पर आवाज आएगा तो इसको मैं यहाँ पर अभी नहीं करता हूँ, यहाँ पर मगर आपको दोस्तों यहाँ पर जरूर करना है इसको करने के बाद दोस्तों, उसके बाद आपको मैं अगला स्टेप बताता हूँ। आपको सेकंड स्टेप आपको क्या करना है, अब आपको चले जाना है अपने सेटिंग पर। जैसे कि यहाँ पर दोस्तों एक बात कॉमन है, ज्यादातर दोस्तों आपको रेडमी के फोन में ही स्पीकर खराब देखने को मिलेंगे। सबसे ज्यादा आपको रेडमी के फोन का ही स्पीकर ज्यादा खराब होता है। तो आपका भी अगर हो सकता हो रेडमी का फोन है तो आपको क्या करना है, अपने सेटिंग को यहाँ पर ओपन कर लेना है। वैसे तो एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन सभी फोन में आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको अपने मोबाइल के सेटिंग पर आ जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे आप, जैसे ही नीचे जाएंगे तो नीचे जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक सेटिंग आपको देखने को मिल जाएगी दोस्तों, एक एडिशनल सेटिंग करके आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ये एडिशनल सेटिंग हर मोबाइल में आपको मिल जाएगा। अगर नहीं भी है तो आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पर सर्च कर लेना होगा, जाकर के ऊपर जाकर के सर्च कर लेना है एडिशनल सेटिंग। तो अगर आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो सीधा आप यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी सर्च कर लेंगे तो वहां पर आ जाएगा, आपके फोन में आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं एडिशनल सेटिंग पर चला जाता हूँ। जैसे एडिशनल सेटिंग पर आता हूँ दोस्तों तो यहाँ पर मेरा कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते होंगे, यहाँ पर चौथे नंबर पे यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पर देख सकते हो। तो यहाँ पर क्या करूंगा मैं, यहाँ पर आपको सिंपल सा यहाँ को क्लिक कर देना है, एक्सेसिबिलिटी पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप एक्सेसिबिलिटी पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर जनरल पर अभी सिलेक्ट है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक्सेसिबिलिटी बॉटम और शॉर्टकट फ्रॉम लॉक स्क्रीन और एक्सेसिबिलिटी मेन्यू और डाउनलोड ऐप्स है। तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से ये है, यहाँ पर हमारा कोई काम नहीं है। तो यहाँ पर आपको ऊपर एक हियरिंग का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा दोस्तों। यहाँ पर जैसे जनरल है, विजन है, उसके बाद हियरिंग है, फिर उसके बाद फिजिकल है। तो जो आपका हियरिंग का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिला होगा, इस पर आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हियरिंग वाले ऑप्शन पर आपको आ जाना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको वो सेटिंग मिलेगी जिससे आपके स्पीकर को सही किया जा सकता है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो, अगर आपका कोई भी मोबाइल फोन हो तो उसमें जो ये आपका मोनो ऑडियो है ये आपका ऑफ ही रहेगा यहाँ पर। तो इसको क्या करना है दोस्तों, इसको आपको ऑन कर लेना है, इसको ऑफ करके नहीं रखना है। इसको जैसे ही आप अगर ऑन करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों नीचे मोनो ऑडियो के नीचे आपको यहाँ पर देखने को मिला होगा, यहाँ पर लिखा गया है कंबाइन चैनल्स व्हेन प्लेइंग ऑडियो। इसका क्या मतलब है दोस्तों कि आपका जो भी मतलब जैसे कोई भी म्यूजिक अगर आप प्ले करते हैं तो वो आपका कंबाइन करके
ऑडियो आपको सुनाएगा। तो दोस्तों ऑन करने से दोस्तों आपको आपका स्पीकर कुछ हद तक और सही हो जाता है। तो यहाँ पर इसको आपको ऑन करके रखना है, ऑफ करके नहीं रखना है। अगर आपका ऑन है तो उसको ऑन रहने दीजिए, अगर ऑफ है तो उसको ऑन कर लीजिए। तो दोस्तों इसको ऑन करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर आपको क्या करना है, अब यहाँ पर आपको देख सकते हो नीचे एक दिया है ऑडियो बैलेंस। यहाँ पर दोस्तों इसका क्या काम है, इसका दोस्तों यहाँ पर काम है कि यहाँ पर इसको कम और ज्यादा यहाँ पर कर सकते हो। जैसे कि लेफ्ट पर ले जाएंगे तो यहाँ पर ये कम होगा और राइट ले जाएंगे तो यहाँ पर ये ज्यादा होगा। तो आप ऑडियो को अपने स्पीकर के हिसाब से इसको मैनेज करेंगे। अगर आपके मोबाइल के स्पीकर से वॉल्यूम बहुत ही कम आ रहा है तो यहाँ पर आप इसको ज्यादा कर सकते हो, और नहीं तो फिर इसको एसी पर सेट कर देना है आपको। इसको यहाँ पर करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पर सिंपल बैक आ जाना है आपको। यहाँ पर बैक आने के बाद इसके बाद दोस्तों अगर आपका स्पीकर सही नहीं हो रहा है, अगर आपके मोबाइल फोन का स्पीकर प्रॉब्लम अभी भी फिक्स नहीं हुआ है, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, अब मैं आपको एक ऐप के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पर एक ऐप है, इसको ओपन करने के बाद यहाँ पर कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ से दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो आपका यहाँ पर ये है सेटिंग वाला ऑप्शन, यहाँ पर आपको एक बार सिंपल सा क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेटिंग वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ से भी आपको एक यहाँ पर दोस्तों आपको एक सेटिंग का ऑप्शन फिर से एक देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको एक बार फिर से क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैं एक बार फिर से क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस प्रकार से ये आ जाता है, शो वॉल्यूम कंट्रोल और यहाँ पर नॉन यूनिफॉर्म बूस्ट है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर ये आपके फोन में अगर दोनों ऑन है तो दोस्तों इसको ऑन रहने दीजिए, अगर ऑफ है तो इसको ऑन कर लीजिए। ये आपको करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, ये आपके वॉल्यूम को कंट्रोल करता है। और यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर थर्ड नंबर पर आपको देखने को मिल जाएगा मैक्सिमम अलाउड बूस्ट है। यहाँ पर ये वाला क्या करता है, इस वाले ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक करना है और जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका मैक्सिमम अलाउड बूस्ट है, यहाँ पर आपका 60% दिखाई देगा। तो यहाँ पर इसको क्या करना है, अगर आपके मोबाइल फोन का स्पीकर अभी भी सही नहीं हुआ है तो इसको आप बढ़ा सकते हो अपने स्पीकर के हिसाब से, अपने ऑडियो के हिसाब से इसको आप बढ़ा सकते हो। जैसे कि दोस्तों ये 60 है तो इसको आप 70 कर सकते हो, 80 कर सकते हो, 90 कर सकते हो, 100 भी कर सकते हो। लेकिन मैं कहूंगा दोस्तों कि इसको आप 60% पर ही रखिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कैंसिल करना है, उसके बाद एक बार आपको बैक आ जाना है। जैसे ही आप एक बार बैक आते हैं दोस्तों तो यहाँ पर आपको जो ये आपका ऐप है ये आपके मोबाइल फोन में ऐसे ही कुछ इस प्रकार से ओपन होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे ऊपर में आपको यहाँ पर वॉल्यूम यहाँ पर है, आपका जो वॉल्यूम है वहाँ पर 100% है। जैसे जैसे मैं कम करूंगा यहाँ पर वॉल्यूम तो यहाँ पर ये कम हो जाएगा, और जैसे ही मैं तेज करूंगा तो यहाँ पर तेज हो जाएगा। तो यहाँ पर जैसे जैसे आप तेज करेंगे वो तेज हो जाएगा और जैसे ही आप कम करेंगे वो कम हो जाएगा। जस्ट उसके नीचे दोस्तों आपको यहाँ पर एक सेटिंग देखने को और मिल जाती है, बूस्ट है। यहाँ पर बूस्ट है, इस वाले सेटिंग का आपको यहाँ पर क्या मतलब है दोस्तों, इसको आपको करने से क्या होता है, इसको करने से दोस्तों जो आपका स्पीकर अगर अभी तक नहीं सही हुआ था वो यहाँ पर आपका सॉल्व हो जाएगा। आपके स्पीकर का प्रॉब्लम जो था वो आप यहाँ पर सॉल्व होने वाला है। इसको क्या करना दोस्तों कि आप अपने किसी भी गाने को चला लीजिए, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ऑडियो बूस्ट पर आपको सिंपल सा ऐसे ले जा करके इसको थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पर 10% तक यहाँ पर कर देना है। 10% पर करने के बाद भी अगर आपका स्पीकर नहीं सही हो रहा है तो आप इसको 20% तक फिर ले जाइए और फिर उसके बाद ऑडियो चला करके सुनिए। अगर आपका फिर भी नहीं सही हो रहा है तो आप इसको और भी बढ़ा सकते हो। तो कुछ इस प्रकार से ये सेटिंग थी इस ऐप की, उसको कर सकते हो। तो आपको मैं अभी बता देता हूँ। तो दोस्तों ये ऐप है आपको प्ले स्टोर पर वॉल्यूम बूस्टर गुड डे नाम से आपको मिल जाएगी। तो वहां से आप जाकर के इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, वीडियो में थोड़ा सा भी मजा आया हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।